यदि आपके टाटा प्ले पर साउंड प्रॉब्लम आ रही है तो यह वीडियो आपके लिए है। टाटा प्ले रिमोट से सेटिंग बटन प्रेस कीजिए। इसमें यूज़र सेटिंग सेलेक्ट कीजिए। यूज़र सेटिंग में साउंड सेटिंग सेलेक्ट कीजिए। साउंड सेटिंग में परफॉर्म्ड ऑडियो फ्रॉम HDMI इस ऑप्शन में डॉल्बी डिजिटल या डॉल्बी डिजिटल प्लस है तो इसे PCM कीजिए और ब्लू बटन प्रेस कीजिए। इसमें साउंड के कई प्रॉब्लम जैसे साउंड कम ना होता है या फिर HD चैनल लगाने पर साउंड बंद हो जाता है या फिर साउंड रुक रुक के आता है, ये सब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। यदि इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प हुई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करने को ना भूलें। धन्यवाद।